It's day 4. I'm in Kaza and temperature is -16. -16. So I'm trying to start my 2018 Mahindra Thar. Let's see. Oh यार भाई सब गियर भी जाम हो गया पूरा. तीन बार हीटर देंगे उसके बाद देखते हैं गाड़ी चालू होती नहीं होती है. आई डोंट थिंक फर्स्ट टाइम होगी.